गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज मधुर शर्मा योर मैथ्स टीचर एंड वी विल स्टार्ट टुडे अवर चैप्टर नंबर 1 बिल्डिंग विद ब्रिक्स. इन दिस चैप्टर वी विल लर्न अबाउट ब्रिक्स डिफरेंट शेप्स एंड देयर साइजेस. फर्स्ट ऑफ ऑल हेयर दे हैड गिवन अ स्टोरी ब्रिक पैटर्न्स फॉर जागृति'ज स्कूल. जागृति'ज स्कूल इट इज़ बेस्ड ऑन अ स्टोरी विच इज़ रिलेटेड टू जागृति'ज स्कूल. And that school is in Murshidabad, West Bengal. When its building was being made, जब उसकी जो building थी वो बन रही थी, there was a plan to make brick patterns on the floor and walls. Okay, now they were planning to make different patterns on the floor with bricks. So the three masons, Jamal, Kalu and PR were the masons there. वो वर्किंग मजदूर थे जो काम कर रहे थे, जो घर बनाते हैं. दे वॉन्टेड टू गेट न्यू आइडियाज़ फॉर द स्कूल बिल्डिंग. चाहते थे कि उन्हें स्कूल बिल्डिंग के लिए न्यू आइडियाज़ मिले. सो दे टुक देयर फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ दे वेंट टू द टॉम्ब ऑफ मुर्शिद कुली खान. ही वॉज समवन ओल्ड एंड on their tomb they went, and you can see this picture here, and there were lots and lots of brick patterns all over. Okay, this building has a floor of 1000. Hello students, I am Madhu Sharma, your maths teacher, and we will start our chapter number 1 building with bricks. Here you can see the first page of your maths book. This chapter is all about buildings and bricks. Bricks are the unit to make buildings. सबसे छोटी चीज़ जो कि यूज़ की जाती है किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए, दैट इज़ ब्रिक्स. ब्रिक पैटर्न फॉर जागृति'ज स्कूल. एक्चुअली दिस फुल चैप्टर इज बेस्ड ऑन अ स्टोरी, एंड द स्टोरी इज ऑल अबाउट जागृति'ज स्कूल. हेयर इफ यू विल सी इन द फर्स्ट पेज, इट इज़ रिटन जागृति'ज स्कूल. It is in Murshidabad, West Bengal. The building was being made. So they thought that this time we will have a beautiful designs of bricks all over in our school. So they called the masons Jamal, Kalu and PR. They were the masons here, and they want to do the brick pattern on the floor. So they went with their friends to old tomb, that is of Murshid Kuli Khan. Okay, now in this, if you will see here, there is a picture, and this is the picture of that tomb. Okay, tomb ki picture hai where they are going to see. Yahan pe itne sare different type of brick patterns hai ki wo chahte the ki wo wahan se kuch inspiration le, and they come back and do the flooring of the school. So after that there are so many different kind of floors. So now they are asking, there are 5, 2 are here and other 3 are here. So in this they are saying, look at the look how the bricks arranged in 5 floor patterns. Now there are some questions to be solved. Now we will go on to that. Which floor pattern do you like the most? Which one do you like the most? You write 1, 2, 3, 4. I like this one. Then I will write here 5. So like that you have to write it. Now have you seen such patterns anywhere? So you write here, yes, that you had seen it. Now down in this paragraph they are talking about so many different beautiful patterns that they had made. Okay, all the 3 masons they had gone to the tomb. वो लोग टॉम पे गए थे. जब वो वापस आए उन्होंने बोला कि वहाँ से हमें बहुत अच्छी अच्छी इंस्पिरेशंस मिली हैं. सभी मैसन्स ने कहा कि मैं अपना एक अलग ब्रिक पैटर्न बनाऊंगा. तो उन्होंने बनाना शुरू किया, एंड दे मेड दिस होल फ्लोर लुक रियली ब्यूटीफुल. ये कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ब्यूटीफुल पैटर्न्स बनाए थे. नाउ उन्होंने जब ये पैटर्न्स बनाए तो चिल्ड्रंस जो वहाँ पे जो बच्चे थे उन्हें भी बहुत अच्छा लगा, एंड दे वर सिंगिंग एंड डांसिंग ऑन द पैटर्न्स बाय देमसेल्फ. जो उन्होंने पैटर्न्स बनाए थे न्यू पैटर्न्स, उस पर जाके खेलने लगे, गाना गाने लगे. आफ्टर दैट ऑन नेक्स्ट पेज यू विल सी 9 पैटर्न्स. ओके, दिस आर द 9 पैटर्न्स यू आर सीइंग.
9, 10 and 11 it is. So there are some questions we will go through with that. Which pattern is made in a circle? Which are the patterns that are made in circle? You have to check it and then you can write the answer in front of the question. Question के आगे आपको answer लिखना है कि आप कितने कौन कौन से ऐसे हैं जो circle में बने हुए हैं. Next, in which pattern can you show mirror halves, draw the line? अब मैंने आपको last class में आप पढ़ चुके हो कि आप mirror lines क्या होती हैं. Do you know the mirror line? Mirror lines वो होती हैं जिस जब वो line हम draw करें तो जो mirror होता है वहाँ पर रखें तो जो mirror है वो मिरर में और जो बाहर ड्राइंग है वो दोनों बिल्कुल सेम होनी चाहिए और वो पूरी पिक्चर को कंप्लीट करनी चाहिए. सो आपको गैस करना है कि कौन कौन सी मिरर हाफ है और कौन कौन सी अगर हम उसके आगे रखेंगे मिरर के आगे तो वो सेम टू सेम बनेंगी. यू चेक इट एंड जो जो बनेंगी उनमें जैसे कि आए हैं तो ये यहाँ से ऐसे बनेगी. सो यू हैव टू मेक अ लाइन हेयर एंड देन राइट आई इन फ्रंट ऑफ this you write the names of the patterns. Now you draw some new floor patterns. Now you have to make few floor patterns by yourself. Okay, now we have how to draw a brick. These are the two photos of the same brick. Okay, in previous class you have learned it that when we will see these pictures, images, then we can see it in a different form. ठीक है, जब भी हम किसी भी चीज़ को देखते हैं तो वो हमें एक अलग तरीके से दिखती है. अलग साइड से देखेंगे तो वो हमें अलग दिखेगी. सिमिलरली इस ब्रिक के साथ है. आप अगर इस फोटो में देखेंगे यहाँ पे ये जो फोटो है ये यू कैन सी इट. ये जब दो फोटोज़ आप देखेंगे आपकी बुक में भी शो इट हैज़ हेयर आपको थ्री डायमेंशनल दिखेगा 3D बिकॉज दिस शोज़ थ्री डिफरेंट type of sides. Okay, x, y, z. I will teach you that. But for now, इसमें आपको height भी दिख रही है और उसकी width भी दिख रही है और उसकी breadth भी दिख रही है. So there are, now we will according to this two sides, हमने दो अलग तरीके से फ़ोटो खींचे हैं अलग अलग साइड से. तो now we will solve these questions that are given here. Now, how many faces in all does a brick have? How many faces does a brick have? ब्रिक के कितने फेसेस होते हैं? 6. यू हैव टू राइट हेयर 6. इज एनी फेस स्क्वायर? क्या ब्रिक का कोई भी फेस स्क्वायर होता है? नो. यू हैव टू राइट नो क्योंकि ये जो ब्रिक होता है ये कभी भी सारे साइड से सेम नहीं होता है. ड्रॉ द स्मॉलेस्ट फेस ऑफ द ब्रिक. तो आपको ब्रिक का सबसे छोटा फेस बनाना है. सो मेक अ स्मॉल रेक्टेंगल लाइक दिस. विच ऑफ दीज आर द फेसेस ऑफ अ ब्रिक? टिक द वन. अब आप ढूंढो इनमें से खुद से ही दैट विच आर द स्क्वायर पार्ट. कौन कौन से, नॉट ओनली स्क्वायर बट ब्रिक के कौन कौन से साइड्स हो सकते हैं अगर हम ब्रिक को अलग अलग तरीके से देखें. एंड टिक ऑन दैट. आई कैन गिव यू एंड दैट दे आर ओनली टू. सिर्फ दो हैं. विच ऑफ दीज इज हेयर ड्रॉन ऑफ ड्राॅइंग ऑफ अ ब्रिक? अब यहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें आपको एक ब्रिक की ड्राॅइंग लग रही हैं? यहाँ पे भी वन ही है. यू हैव टू टिक इट ऑन दैट. ओके, नाउ यू कैन सी मेक अ ड्राइंग ऑफ दिस बॉक्स टू शो थ्री ऑफ इट्स फेसेस. कैन यू मेक अ ड्राइंग ऑफ ब्रिक विच शोज फोर ऑफ इट्स फेसेस? ट्राई टू सॉल्व दिस. ओके, ये आपको करना है. दिस इज योर होमवर्क ओनली. वेल नाउ हेयर इज वन मोर थिंग दैट वन डे मुनिया एंड जानेब दे वर प्लेइंग विद द ब्रिक एंड मेकिंग देयर वॉल्स. ईच मेक अ डिफरेंट वॉल. दोनों ने वॉल्स बनाई और दोनों की वॉल्स अलग अलग तरीके से बनी. नाउ दे वर टॉकिंग दैट ऐसी कौन सी वॉल है जो ईजिली नहीं गिरेगी विदाउट अ पुश. डू यू वॉन्ट टू नो ब्रिक्स वन ऑन द टॉप ऑन अदर या फिर that are arranged differently like zanib. Now what do you think, which wall will be stronger? It is written here. What do you think, which wall will be stronger? कौन सी wall strong होगी? हमें यहाँ पर सबसे पहले ये देखना है कि reliability किसकी ज़्यादा है कि वो
रिले करेंगी, रहेंगी एक जगह पे. सो आई थिंक दिस वॉल विल बी द स्ट्रॉन्गेस्ट वन. व्हाई? बिकॉज देयर इज नो मोर प्रेशर ऑन दीज थ्री. अकॉर्डिंग टू दिस हेयर वन वॉल एज वेट ऑफ टू अनदर, बट दीज टू आर हैंडलिंग अ वेट ऑफ सिंगल वॉल. सो सिमिलरली जब वॉल एक साइड ऐसे रखी होती है इस तरीके से, सो वो हमेशा ज़्यादा समय तक टिकेगी देन टू दिस. आप एंड यू डोंट नीड टू जस्ट एग्री मी, आपको मेरी बात मानने की ज़रूरत नहीं है. यू कलेक्ट 9 ऑफ इट. ओके, 9 खरीदने के बाद, 9 खरीदने की ज़रूरत नहीं है. यू मस्ट हैव इट एट योर होम, आपके यहाँ कहीं ना कहीं होंगी. आप उनको लीजिए और इस तरीके से जमाइए और इस तरीके से जमाइए. खुद ट्राई कीजिए एंड बताइए कि कौन सी स्ट्रॉन्गर है. ओके, डिफरेंट टाइप ऑफ पैटर्न्स आर देयर फॉर अ वॉल. इस तरीके से डिफरेंट टाइप्स से वॉल बनती हैं. यू कैन सी फ्यू पैटर्न्स. दीज आर रियल वॉल एंड दीज आर मेड. ओके, दीज आर द ड्रॉइंग्स एंड दीज आर द पिक्चर्स ऑफ रियल वॉल्स. नाउ यू हैव टू मैच विच विल दिस रियल वॉल मैचेस टू द ड्रॉइंग. कौन सी वॉल की ड्रॉइंग कौन सी है आपको यहाँ पे मैच द फॉलोइंग करना है. सो यू डू इट बाय योरसेल्फ. दिस इज ऑल्सो योर होमवर्क. जस्ट थिंक प्रॉपरली. नाउ वी हैव दिस लुक थ्रू अ ब्रिक जाली. नाउ जाली मीन्स ये जो ब्लॉक छोड़ छोड़ के ऐसे दीवार बनाई जाती है उसमें क्या होता है कि जाली कैसी होती है आप लोगों ने देखी होगी. इट हैज़ सो मैनी स्पेस बिटवीन इट. ओके, जाली में पूरा स्पेस होता है इधर से उधर मूव करने के लिए कुछ भी स्मॉल चीज़ को. सो लाइक दैट ओनली वो जाली पैटर्न्स उन्होंने बहुत सारे वॉल्स में बनाए हैं. वो कैसे बनाएंगे, हम बस उस जगह की एक ब्लॉक को ब्रिक को हटा देंगे. अगर हटा देंगे तो वो इस तरीके से, ये देखिए ये कुछ तरह तरह के जाली पैटर्न्स यहाँ पे बने हुए हैं ना. ये सब जब हम ये कुछ ईंटों को हटा के कुछ ब्रिक्स को हटा के वी मेक अ डिज़ाइन और अ पैटर्न दैट इज़ कॉल्ड जाली पैटर्न. ये फोटो में आपको दिख ही रहा होगा. सो आफ्टर दिस व्हेन वी विल कम टू डाउन देयर आर इज अ क्वेश्चन. हाउ मैनी डिफरेंट जाली पैटर्न्स कैन यू सी इन दिस टू फोटोज. अब ये दोनों जो फोटोज़ हैं इसमें क्या करना है, आपको चेक करना है कि आपको कितने डिफरेंट टाइप ऑफ जाली पैटर्न्स मिल रहे हैं. और यहाँ पे आपको लिखना है कि हमें ये जाली पैटर्न्स दिख रहे हैं. नाउ हेयर वी हैव अनदर पिक्चर. दिस इज़ ड्राइंग ऑफ अनदर ब्यूटीफुल जाली. ओके, यहाँ पे जैसे कि ये प्लस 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 वाले साइन की जो जाली बनी है, इस तरीके से आपको जो नीचे खाली पैटर्न दिया गया है यानी कि ये वाला, इसमें आपको कलर भर के और जहाँ पे से आप ब्लॉक हटाना चाहते हैं वहाँ से ब्लॉक हटा के कुछ आपको जाली पैटर्न बनाने पड़ेंगे. नाउ वी हैव वन मोर थिंग दैट इज दिस. कैन यू सी द विंडो. दिस इज कॉल्ड झरोखा. ये विंडो बनाया और कितना सुंदर लग रहा है. सो इस तरीके के जो पैटर्न्स होते हैं इन्हें झरोखा बोलते हैं. ये देखिए इसमें साइड में ना एक बहुत सुंदर सा ये बेल भी लटकी हुई है. तो जनरली ये जो व्हाट डू वी सी इट इन आवर साइड विंडो. ओके, सिमिलरली वी हैव टू मेक वन मोर सम झरोखाज ओवर हियर कि आप किस टाइप की डिज़ाइन वाली विंडो बना सकते हैं, आपको बनाना है. ओके, एंड शेड इट वेल. नाउ इन दिस नेक्स्ट सेक्शन देयर आर सम डिफरेंट काइंड ऑफ डिज़ाइन. अब यहाँ पे देखिए, ये देखिए आपको छोटी छोटी ईंटें निकली हुई दिख रही हैं ट्राइंगल शेप में. ये देखिए यहाँ पे जूम करके दिखाया है कितना सही दिख रहा है. ठीक है, तो उन्होंने ये बोला है कि ये जो ट्राइंगल्स होते हैं दीज आर कॉल्ड द ट्राइंगल्स. जाली के बीच में केरला साइड में ये इस टाइप के डिज़ाइंस बहुत देखने मिलते हैं जिसमें कि जो ईंट होती है उसकी कॉर्नर को यूज़ करके बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ पैटर्न्स एंड डिज़ाइंस उनके यहाँ बनाए जाते हैं. नाउ लुक एट दिस. ये जो आपको मुड़ा हुआ दिख रहा है देयर यू कैन सी दिस. और देखिए यहाँ पे ये और भी ट्राइंगल के डिज़ाइंस बनाए हैं. सो डू इट वेल. नाउ नेक्स्ट वी हैव दिस झरोखा के बाद अब आते हैं आर्च के बारे में. सो
आर्च, आर्च मीन्स मुड़ाव, मुड़ना, किसी भी चीज़ का थोड़ा सा भी मुड़ा हुआ होना इज कॉल्ड इट्स आर्च। ओके, तो आर्च वर्ड जो है वो यहाँ पे इस तरह के डिज़ाइन, मुड़े हुए डिज़ाइन के लिए होता है, वो कुछ किसी भी चीज़ में होता है। ये जो एरो बना है इट इज़ ऑल्सो इन आर्च, ठीक है। यहाँ पे ये वाला एरो देख रहे हैं आप, ये भी एक आर्च में ही बना हुआ है। सो वॉट एवर द थिंग इज टर्न इज कॉल्ड आर्च, थोड़ा सा भी मुड़ा हुआ चीज़ को आर्च बोलते हैं। फाइंड आउट, लुक फॉर अदर आर्चेस अराउंड यू एंड ड्रॉ, आपको अपने आसपास जितने भी आर्चेस हैं थोड़ा सा ट्राई कीजिए और ढूंढिए और उनके बारे उनको ड्रॉ कीजिए या उनका नाम लिखिए। ओके, इफ़ यू फाइंड अ आर्च इन अ बैंगल देन यू हैव टू राइट इट। ओके, नाउ हेयर आर्चेस कैन ऑल्सो बी फाउंड इन ब्रिजेस, यू नो दिस इज़ अ ब्रिज, ओके ओवर इट। नाउ हैव यू सीन आर्चेस इन अ ब्रिज, क्या आपने देखा है? एक तो आप देख ही रहे हैं इस तरीके से, क्या आपने रियल लाइफ में देखा है? अगर देखा है तो वेयर एल्स हैव यू सीन एन आर्च, अगर देखा है तो कहाँ देखा है? सो यू हैव टू राइट द नेम ऑफ प्लेस जहाँ पर आपने आर्च को देखा है। गॉट इट? बिकॉज आर्चेस हम बहुत जगह पर देखते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जगह पर, तो हमें कहीं ना कहीं देखने मिल ही जाता है। अब वी विल मूव ऑन टू अवर नेक्स्ट, अ स्पेशल आर्च। अब बहुत सारे छोटे छोटे आर्चेस को मिला के जब हम कुछ बनाते हैं तो उसको बोलते हैं घूंघट वाली मेहराब। इट इज़ रिटन हियर, ओके, घूंघट वाली मेहराब। गाइस, आई एम नॉट रीडिंग द चैप्टर बट आई एम एक्सप्लेनिंग यू द ऑल, इसमें जो भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें समझाने लाइक मैं आपको सभी समझा रही हूँ। आई एम नॉट रीडिंग इट बिकॉज वी डोंट हैव टू वेस्ट अवर टाइम ऑन रीडिंग। रीडिंग आप कर सकते हैं, यू आर नाउ बिग, ओके, आप लोग बड़े हो चुके हैं, यू हैव ग्रोन अप, सो यू कैन रीड इट। आई एम एक्सप्लेनिंग यू द फुल चैप्टर, अंडरस्टैंड? एंड प्लीज़ डू रिवाइज इट, अगर आप घर पर इसको रिविजन नहीं करेंगे यू विल फॉरगेट इट। सिर्फ आज ही नहीं कि एक दिन का सेक्शन है तो आज आपने पढ़ा और छोड़ दिया, आपको प्लीज़ इसको रिपीट करना पड़ेगा एक दो बार और एक नेक्स्ट नेक्स्ट डे में, ओके, वन डे में, वन टाइम आपको रिविजन करना ही पड़ेगा टिल थ्री डेज। नाउ घूंघट वाली मेहराब, ये देख रहे हैं आप, ये बहुत सारे छोटे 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 आर्चेस को जोड़ के एक साथ बनाया हुआ है फुल जो गेट का एंट्रेंस है। सो दिस इज़ कॉल्ड घूंघट वाली मेहराब। ऐसे ही ये जो जितने भी छोटे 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 ये जो उसका ऊपर का है ये कहलाता है घूंघट वाली मेहराब। इट कैन बी ऑन एनी टाइप ऑफ हाउसेस, किसी भी तरह के घरों में मिल सकते हैं। आजकल जो नए बन रहे हैं उन्होंने उसमें भी आप ये देख सकते हैं। नेक्स्ट वी हैव हियर सम वीडियो, नॉट वीडियो, आई एम सॉरी, वेयर वी हैव सम डिफरेंट काइंड ऑफ ब्रिक्स ऑल ओवर हेयर। यहाँ पे देखिए आप कितने तरह तरह की ब्रिक्स देखेंगे। आप कभी किसी बड़ी जगह पे जाते हो, शोरूम्स के बाहर जाते हो, तो आपको वहाँ पे ज़मीन पे बाहर पार्किंग एरिया में भी नीचे बहुत डिज़ाइन वाली ब्रिक्स दिखती होंगी, वो भी एक तरह की ब्रिक्स होती हैं। तो जमाल एंड कालू जो मैसन्स थे, उन्होंने दादा, उनके जो ग्रैंडफादर्स थे, उनके थ्रू उन्होंने देखा है कि बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रिक्स यूज़ किए जाते हैं, जिसमें से कुछ के फ़ोटोज़ उन्होंने अपन को यहाँ पे दिए हुए हैं। सो लेट्स आंसर दीज क्वेश्चंस, विच ऑफ दीज ब्रिक्स यू हैव सीन हेयर हैज़ कर्व्ड एज, विच ऑफ दीज ब्रिक हैव कर्व्ड एज, इनमें से कौन सी ब्रिक की कर्व्ड एज है? कर्व्ड का मतलब यहाँ पे बताया गया है मुड़ी। कैन यू टेल मी यहाँ पे इनमें से किस किस का मुड़ा हुआ है कॉर्नर्स? एक, दो और तीन, इन तीनों में कर्व्ड एज है, यानी कि मुड़े हुए कोने हैं। हाउ मेनी फेसेस डू यू सी ऑफ द लॉन्गेस्ट ब्रिक, सबसे बड़ी ब्रिक के आपको कितने फेसेस दिख रहे हैं? मैं तो दो देख पा रही हूँ, वन एंड टू। हाउ मेनी यू कैन सी यू राइट हेयर? इज़ देयर एनी ब्रिक विच हैज़ मोर देन सिक्स फेसेस, ऐसी कोई ब्रिक है यहाँ पे जिसके मोर देन सिक्स फेसेस हैं? यस, ये रही ये वाली। सो नाउ फाइंड आउट, हमें फाइंड आउट करना है, ओके, क्या फाइंड आउट करना है?
हैव यू एवर सीन ब्रिक्स ऑफ डिफरेंट साइजेस? क्या आपने अलग अलग साइजेस की ब्रिक देखी हैं? हाउ लॉन्ग इज इट? कितनी लंबी है, कितनी चौड़ी और कितनी हाइट है उसकी? सो यू कैन राइट हियर 21 सेंटीमीटर्स, 10 सेंटीमीटर्स एंड हियर वी विल राइट 1 साइड. ओके, 1. हाउ मैनी, व्हाट इज इट्स हाइट? आप मेजर करो. एटलीस्ट हाइट उसकी 10 से तो कम, 8 होगी. सो वी विल पुट, I guess we can put 7. Okay, 0.7 you write meter. Oh sorry, 7 centimeters you can write here. Now, next question we have is, Monia wants to make a wall, 1 centimeter long wall. How many bricks will she need to put in a line? अब उसको एक लाइन में लिखने के लिए कैसे कितनी bricks चाहिए होंगी, ये वाला question अभी के लिए आप छोड़ दीजिए. हाँ, मैं आपको ये बाद में करवाऊँगी. ओके, नाउ ब्रिक्स एंड ब्रिक्स, हॉट एंड फ्रेश. अब यहाँ पे हॉट एंड फ्रेश बताया, ब्रिक्स से उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बन सकती हैं. हेयर इज़ अ पिक्चर, यू सी द पिक्चर. पिक्चर में आपको एक चिमनी दिख रही है. ओके, हाँ, कैन यू सी दिस चिमनी? अब नाउ यू हैव टू गेस हाउ लॉन्ग दिस चिमनी कुड बी. चिमनी की हाइट क्या हो सकती है, कितनी लंबी हो सकती है? सो कैन यू टेल? देर आर फ्यू ऑप्शंस. ऑप्शंस दिए हैं, सबसे क्लोजेस्ट किसके हैं वहाँ हम वो देखेंगे. अबाउट 5 meters, 15 meters और 50 meters. ये दिखने में बहुत छोटी लग रही है बट ये रियलिटी में बहुत ऊँची होती है. सो वी विल टिक हियर ऑन 50 meters. हम 50 meters वाले पे टिक लगाएंगे. सो यू कैन पुट अ टिक ऑन दैट. नाउ एंड नेक्स्ट वी हैव हेयर, लुक एट दिस. इस में आपको दिख रहा होगा कि एक लड़का है जो कि यहाँ पे ब्रिक्स बना रहा है. लुक एट दिस. सो गणेश एंड सीबा लव टू लुक एट द पैटर्न्स ऑफ द ब्रिक अलॉन्ग लॉन्ग लाइन्स कैप्ट आउट. ओके, सो जो गणेश और सीबा थे उन लोगों को ये जो ब्रिक्स की जो लाइन बना के रखी हुई होती है उन्हें देखने में बहुत मज़े आते थे, अच्छा लगता था. तो वो ये ड्राई ब्रिक्स जो यहाँ पे रखी होती हैं थे वो देखना चाहते थे कि ये बनती कैसे हैं. तो वो गए और उन्होंने वहाँ पे किलन, किलन मतलब जहाँ पे ब्रिक्स बनती हैं उसकी जो जगह होती है मेन, ये जो एरिया है वर्किंग एरिया, इसको किलन बोलते हैं. ठीक है, जिसके हम बोलते हैं ना भट्टी पे भट्टी बोलते हैं, वहाँ पे बड़ी सी भट्टी भी रहती है, बहुत लोगों को बोलते हो, सुना होगा आपने. वही दीज पिक्चर्स आर जम्बल्ड अप. अब यहाँ पे उन्होंने आपको कुछ पिक्चर्स दी हुई हैं. देयर आर 4 पिक्चर्स, यू कैन सी हियर. चारों पिक्चर्स दिख रही हैं आपको, ऑब्वियसली दिख ही रही होंगी. सो आपको अब इन चारों में से गैस करना है कि सबसे पहले क्या किया जाता है. जब भी हम कुछ काम करते हैं तो वी डू इट इन डिफरेंट वेज. तो सबसे पहले इनमें से कौन सा सेक्शन आएगा? ब्रिक्स बनाने के लिए सबसे पहले लोग बाग क्या करते होंगे? व्हाट डू यू थिंक? अकॉर्डिंग टू मी सबसे पहले उसका मसाला तैयार किया जाएगा. तो यहाँ पे कैसे, हाउ कैन यू सी, कैन यू सी, सॉरी, कैन यू सी हाउ दे मेक अ ब्रिक? देन फर्स्ट पार्ट शुड बी मिक्सिंग द मैटर फॉर दैट. सो हेयर यू कैन सी दैट दे आर मिक्सिंग ऑल द मैटर. सो दिस इज द फर्स्ट वन. देन सेकेंड दे मेक अ डो टाइप ऑफ थिंग. देन दे फिल इट इन दिस. So this is the second one, C, D, and then they put it in the lines like this to let it be dry. Okay, सुखाने के लिए ऐसे लाइन बना के उसको रखते हैं. सो दिस इज़ द थर्ड वन एंड दिस इज़ द लास्ट वन. लास्ट में जब वो सूख जाती हैं तो उसको एक के ऊपर एक और देर सुखाते हैं, बट इट इज़ टेम्प्ररली. टेम्प्ररली क्या है, ये सूख चुका है. ओके, आप लोगों ने किलन तो देखा ही है. डिड यू ट्राई टू गेस द नंबर ऑफ ब्रिक्स कैप्ट देयर? क्या आपने कभी सोचा है वहाँ पे कितनी सारी ब्रिक्स हो सकती हैं? बहुत सारे, लाइक 100,000, 1 lakh, 100,000 को, 100,000 को क्या बोलते हैं अपन लोग, 1 lakh. सो क्या आप सोच सकते हैं उसमें कितनी होती होंगी? चलो लेट्स फाइंड आउट. ओके, इन दिस लुक एट दिस फोटोज एंड गेस हाउ मैनी यू कैन कैरी इन दिस ट्रक. तो कितनी हो सकती है इसमें, 1,000, 2,000, 10,000, सोचो. नाउ द सेकेंड इज ऑल्सो फाइंड आउट फ्रॉम द ट्रक ड्राइवर
वन टाइम हाउ मच दे कैन कैरी. किसी ट्रक ड्राइवर को जानते हो या कोई आसपास हो देन यू कैन आस्क देम. आप उनसे पूछो और फिर पता करो कि एक ट्रक में कितने सारे ब्रिक्स आ सकते हैं. नाउ नेक्स्ट वी हैव अ क्वेश्चन, मेंटल मैथ्स. भजन बाय ब्रिक्स. भजन वॉन्ट टू बाय ब्रिक. द प्राइज वॉज गिवन ऑफ 1000 ब्रिक्स. द प्राइज वर ऑल्सो डिफरेंट. ओके, डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रिक्स. ओल्ड ब्रिक्स के लिए 1200, 1000 के लिए. ओके, न्यू ब्रिक्स फ्रॉम इंटापुर. इंटापुर में रेट 18,000 है और न्यू ब्रिक्स की ब्रेकअप बाद में है 2000. नाउ दे हैड गिवन अस क्वेश्चन, वी हैव टू सॉल्व दिस. भजन डिसाइडेड टू बाय द न्यू ब्रिक्स फ्रॉम ब्रेकअबाद. ही बॉट 3000 ब्रिक्स. हाउ मच डिड ही पे? सो वी विल सॉल्व इट इन अवर कॉपी. गेस वॉट विल हैव ही विल पे इफ ही बायज 500 ओल्ड ब्रिक्स. अगर वो 500 ओल्ड ब्रिक्स खरीदता है तो उसको कितना पे करना पड़ेगा. सो लेट्स गो अहेड विद अवर नोट्स. चलिए हम अपना नोट्स कंप्लीट करते हैं. आई टोल्ड यू, मैंने आपको बताया था एक लास्ट हमने पहले क्वेश्चन छोड़ा हुआ था. ये वाला क्वेश्चन हमने छोड़ दिया था, मुनिया वाला, कि मैं आपको बाद में करवाऊंगी. सो दिस एंड द लास्ट क्वेश्चंस वी विल सॉल्व इट नाउ. सो हेलो स्टूडेंट्स, वी आर स्टार्टिंग अवर फर्स्ट चैप्टर बिल्डिंग विद ब्रिक्स. ये नोट्स मैंने आपके लिए बनाए हैं. आपको ये नहीं लिखना है, आपको यहाँ से स्टार्ट करना है. ये मैंने नोट्स आप लोगों के लिए पहले से बना के रखे हैं. सो एज आई सेड, हम ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. सो मुनिया वॉज वॉन्ट्स टू मेक अ वॉल ऑफ 1 मीटर लॉन्ग. वो एक 1 मीटर की दीवार बनाना चाहती थी. हाउ मच ब्रिक्स शी विल नीड पुट इन टू अ, अगर ऐसे एक लाइन में खड़ा करें तो उसको कितनी सारी ब्रिक्स की ज़रूरत पड़ेगी. सो आई हैड गिवन हेयर लेंथ ऑफ अ वॉल. आपको वही लिखना है जो यहाँ पे ब्लैक और ब्लू पेन से दिया हुआ है. आपको सिर्फ यही लिखना है कि पेंसिल का सेक्शन आपको नहीं लिखना है. इट इज़ जस्ट कि आप बाद में जब इसको करें तो आपको याद रहे कि क्या समझाया था मैम ने. इसलिए आई हैड रिटन विद इट विद पेंसिल. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. सो फर्स्ट वी विल राइट गिवन लेंथ ऑफ अ वॉल. सबसे पहले हम वॉल की लेंथ देखेंगे कि उसको चाहिए कितनी. उसको चाहिए 1 मीटर. नाउ वी विल मूव ऑन टू द नेक्स्ट. वी नो, हमें ये क्वेश्चन में क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है फिर भी, लेकिन हमने याद किया है इसे. सो वी नो द लेंथ ऑफ अ ब्रिक इज 10 सेंटीमीटर. ठीक है, मैंने आपको अभी हमने बुक में फिलअप किया है ना, जस्ट उसका नीचे वाला क्वेश्चन है. सो हम उसमें से देंगे. बाद में आपको खुद भी ध्यान रखना होगा मेजरमेंट्स ऑफ अ ब्रिक. सो इसमें 10 सेंटीमीटर दिया है. नाउ एज द मेजरमेंट ऑफ द ब्रिक इज़ 1 सेंटीमीटर. जब हमें पता है कि जो मेजरमेंट है वो ब्रिक का सेंटीमीटर में दिया है हमारे पास जो है. सो हम उसको जो ये 1 मीटर की वॉल है ना उसको भी सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे. क्यों? क्योंकि जब हम कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, वेन एवर वी सॉल्व अ क्वेश्चन वी सी एंड इफ देयर आर डिफरेंट टाइप ऑफ यूनिट्स. उनके पीछे की जो यूनिट्स लिखी रहती हैं, सेंटीमीटर, मीटर, किलोमीटर, लीटर, केजी, तो हम उसमें जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होती है वो देखते हैं. जो छोटी यूनिट होती है उसमें कन्वर्ट करके सॉल्व करते हैं. क्योंकि कोई भी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन कैन नॉट बी सॉल्व व्हेन इट इज़ इन टू डिफरेंट यूनिट्स. जब वो दो अलग अलग यूनिट्स में होता है तो हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते. इसलिए वी हैव टू गेट इट इन टू द सेम यूनिट. दोनों को सेम यूनिट में किया तो 1 मीटर इज इक्वल टू 100 सेंटीमीटर. तो द लेंथ ऑफ वॉल इज 100 सेंटीमीटर. तो जो दीवार है उसकी लेंथ कितनी हो गई है? 100 सेंटीमीटर. अब लेंथ ऑफ वॉल अपॉन लेंथ ऑफ ब्रिक. तो हमें जब मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है कि हम कभी भी डिवाइड कब करते हैं, जब हमारे पास किसी चीज़ की टोटल लेंथ हो और एक सिंगल चीज़ के बारे में हमें पता हो कि उसकी सिंगल चीज़ की हाइट क्या है या लेंथ क्या है या रुपीस क्या है, वेट क्या है, तो हम उसको डिवाइड करके आंसर फाइंड कर सकते हैं. जैसे कि यहाँ पे लिखा है, सो वी विल डिवाइड इट. ओके, यहाँ पे आपको टोटल दिया हुआ है और यहाँ पे सिंगल चीज़ की वैल्यू दी गई है, तो हम इसको डिवाइड आराम से कर सकते हैं. सो व्हेन वी विल कैंसिल इट, जब हम इसको डिवाइड करेंगे, सो यू सी 0 से 0 कैंसिल. ओके, वैसे तो आप लोगों को पता होगा. सो 1/10, तो यहाँ पे क्या आंसर आ गया? 10 ब्रिक आर रिक्वायर्ड. सो हाउ मेनी ब्रिक्स आर रिक्वायर्ड? 10 ब्रिक्स आर रिक्वायर्ड. मैं आपको ये शो कर रही हूँ क्वेश्चंस, आपको वीडियो पॉज करके ये आपकी नोट कॉपी में लिखना है. एंड मेक इट क्लीन, बिल्कुल साफ़ सुथरा बनाइएगा. ज़्यादा
गंदा आपको नहीं करना है. मेक श्योर कि आपकी राइटिंग अच्छी हो. हॉलीडेज चल रहे हैं एंड हॉलीडेज में आपको कोई जल्दीबाजी नहीं है कि आज ही में कॉपी कंप्लीट करनी है. कंप्लीट करिए पर आराम से. सेकंड वी हैव अ लास्ट क्वेश्चन दैट आई हैड शोन यू भजन वाला. भजन वांटेड टू बाय ब्रिक्स एंड द प्राइस वाज गिवन ऑफ 1000 ब्रिक्स. 1000 ब्रिक्स की प्राइस दी हुई है. द प्राइस वर ऑल्सो डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रिक्स. जो प्राइस थी वो डिफरेंट टाइप ऑफ ब्रिक्स की प्राइजेस थी. जैसे कि यहाँ पे मैंने टेबल बनाया है, इसी तरीके से आपको साफ़ सुथरा लिखना है और इसी तरीके से साफ़ सुथरी टेबल आपको बनानी है. डोंट मेस विथ योर कॉपी. डोंट लेट इट लुक डर्टी. ओके सो ओल्ड ब्रिक्स कितनी मिल रही है? 1000. हाउ मच रुपीज़? 1200. न्यू ब्रिक्स फ्रॉम इंटापुर. जो न्यू ब्रिक्स हैं इंटापुर से आई हैं. व्हाट इज़ इट? 1000 ही मिल रही है. सेम ब्रिक्स की तीनों जगह पे वैल्यू सेम है. कितने नंबर ऑफ ब्रिक्स हैं? 1000. बस रेट अलग अलग है. न्यू ब्रिक्स इंटापुर से तो कितने रुपए की हो गए? 1800 रुपीज़. न्यू ब्रिक्स फ्रॉम ब्रिकाबाद. ब्रिकाबाद से न्यू ब्रिक लेंगे तो क्या होगा? 2000 फॉर 1000 ब्रिक्स. ओके 2000 रुपीज़ की है. नाउ द क्वेश्चन इज भजन डिसाइडेड टू बाय न्यू ब्रिक्स फ्रॉम ब्रिकाबाद. अब वो ब्रिकाबाद से जो है ब्रिक्स खरीदना चाहता है. ही वॉन्ट टू बाय 3000 ब्रिक्स. वो कितनी खरीदना चाहता है? ही वॉट 3000 ब्रिक्स. तो हो गया और उसने खरीद ली. हाउ मच डिड ही पे? अब उसने इसके लिए कितना पे किया है वो हमें ढूंढना है. सो गिवन हमें क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में? हमारे पास क्या है ऑलरेडी? भजन वॉन्ट टू बाय 3000 ब्रिक्स फ्रॉम ब्रिकाबाद. न्यू ब्रिक्स, ठीक है, इसलिए वो ब्रैकेट में लिखा है क्योंकि न्यू ब्रिक्स चाहिए उसे. सो ब्रिकाबाद से वो क्या खरीदना चाहता है? ब्रिक्स. कितनी खरीदना चाहता है? 3000. ये हमें पता है. अब हमें ये भी पता है कि 1000 ब्रिक टेबल में देख के हम ये बता सकते हैं कि 1000 ब्रिक्स कितने रुपीज़ की हैं? 2000. तो 3 is 3 times of 1000. 3 कितने टाइम्स होता है 1000 के? 3 times. सो 3000 ब्रिक्स इक्वल टू 2000 into 3. क्योंकि अगर ब्रिक्स को हम 3 से 3 times है तो फिर जो उसकी वैल्यू होगी, मतलब जो पैसे होंगे टोटल देने के, वो भी अगर 1000 के लिए आप 2000 दे रहे हो तो 3000 ब्रिक्स के लिए आप कितना दोगे? 2000 into 3. हम क्या कर देंगे यहाँ पे, अगर हमने 1000 में 3 को मल्टीप्लाई करेंगे. देखिए अब यहाँ पे ये लिखा है, अगर यहाँ पे 1000 को हम करेंगे 3 से मल्टीप्लाई तो हमें 3000 मिलेगा. सेम एज हम 2000 को 3 से मल्टीप्लाई करके सही आंसर लेके आएंगे, दैट इज 6000. ही विल पे 3000 ब्रिक्स फ्रॉम ब्रिकाबाद इन 6000. ठीक है, ये हमने आंसर यहाँ पे फिनिश कर दिया. अब उसके बाद एक कोई आंसर और है. गेस व्हाट ही विल पे इफ ही बाइज 500 ओल्ड ब्रिक्स. लेकिन अगर वो 500 ओल्ड ब्रिक्स खरीदता है तो वो हम इसको दो तरीके से कर सकते हैं. या तो हम पहले एक ब्रिक की जो वैल्यू है वो निकाल के उसको 1000 से मल्टीप्लाई कर दें, या फिर हम डायरेक्टली इसको हाफ करके सॉल्व करें. हाफ कैसे करेंगे वो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ. 1000 ब्रिक्स कितने रुपए इसकी आती हैं? ओल्ड ब्रिक्स 1200 ब्रिक की. उसको कितनी चाहिए? 500. ही नीड्स ओनली 500 ब्रिक्स. तो पहले तो आप ये बताइए 1000 ब्रिक्स और 500 ब्रिक्स इन दोनों में रिलेशन क्या है? कि 1000 ब्रिक्स का हाफ होता है 500. ठीक है, तो हाफ मतलब डिवाइडेड बाय 2. आपको पिछली बार भी समझाया था हाफ मतलब डिवाइडेड बाय 2. सो हम क्या करेंगे कि हम 1000 को हाफ से 2 से डिवाइड करेंगे तो हमें क्या मिल गया? 400. सिमिलरली हम रेट का भी करेंगे. जब हमें ब्रिक्स का हम हाफ कर रहे हैं और हमें सही चीज़ मिल रही है जो कि उसे चाहिए, तो हम अगर आंसर का भी हाफ कर देंगे तो हमें 500 ब्रिक्स की जो वैल्यू है वो पता चल जाएगी. सो वे कितने रुपीज़ की? 1000 ब्रिक्स है 1200. तो हम अगर उसका भी हाफ कर देंगे डिवाइड बाई 2 तो हमें सही आंसर मिल जाएगा, दैट इज़ 600 रुपीज़. सो मैंने जैसे डैश बुक में बना हुआ था मैंने यहाँ पे बनाया था और मैंने उस पर लिख दिया है. सो यू ऑल्सो हैव टू डू. मैंने आपको दिखा दिया है कि किस तरीके से मैंने ये कॉपी मेंटेन करके रखी है. मैंने इसमें बिल्कुल भी पिक्चर पिक्चर नहीं की है. इवन इफ मेरा एक छोटा सा गलत हुआ था, आई पुट अ डिस्टेंस. मैंने कितने डिस्टेंस में लिख के उसको साफ अच्छे से साफ किया है. सो नाउ इट इज़ योर टर्न. जो मैंने क्वेश्चंस आपको दिए हैं, जो मैंने नहीं करवाए आपको बोला है फिल करने को, एक्सप्लेन करें, वो आप बुक में फिल करें और ये सारे क्वेश्चंस आप अपनी नोट कॉपी कंप्लीट करें. एंड देन यू हैव टू कंप्लीट इट एंड दीज क्वेश्चंस ऑल यू हैव टू प्रैक्टिस एटलीस्ट 3 times ईच क्वेश्चन. एंड आपको ये चीज़
कंटिन्यूसली टिल 3 to 4 days करना है. कल भी आप इनको एक बार प्रैक्टिस करें और परसों भी और उसके बाद वाले दिन भी. सो यू विल कीप इट इन माइंड. जब आप इतनी बार करोगे तो आपको ये अच्छे से मेमोराइज भी हो जाएगा और आप अच्छे से समझ भी जाओगे ये होना कैसा है. सो टिल देन थैंक यू. होमवर्क कंप्लीट करें प्लीज़.